चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। अंतरिक्ष यात्रा कोई सामान्य बात नहीं है। इसकी मूल वजह विज्ञान ही है। पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल के कारण सभी वस्तुएं और मनुष्य स्थिर बने रहते हैं और अपने कामकाज अच्छी तरह से करने में हम खुद को सक्षम पाते हैं। फिर यहाँ का वातावरण जीवन के लिए अनुकूल भी है। मगर अंतरिक्ष में कोई वातावरण नहीं होता है। वहाँ सांस लेने के लिए ऑक्सीजन नहीं है। ऐसे कठिन वातावरण व मानव जीवन की प्रतिकूल परिस्थितियों वाले अंतरिक्ष में पहुंचकर वहां अनुसंधान करना वास्तव में एक अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है, जिसे इन दिनों सुनीता विलियम्स अपने साथी के साथ अंजाम दे रही हैं। अपने सहयात्री बुच ब्लेमोर के साथ उन्हें सिर्फ 8 दिनों के लिए इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में अंतरिक्ष अनुसंधान व अन्वेषण करना था, लेकिन यान में तकनीकी खराबी के कारण उनकी वापसी की यात्रा 8 महीनों के लिए टाल दी गई। नासा की ओर से फिलहाल यही कहा गया है कि उन्हें फरवरी 2025 में स्पेस के क्रू एक अंतरिक्ष यान से वापस पृथ्वी पर लाया जा सकता है। पैरा अंतरिक्ष में लंबे समय तक रुकना स्वास्थ्य की दृष्टि से उपयुक्त नहीं होता। पिछले दिनों कुछ ऐसी तस्वीरें भी सोशल मीडिया में वायरल हुई थी, जिनमें सुनीता विलियम्स कमजोर दिख रही थी। उनमें यह बताया गया था कि ज़्यादा समय तक अंतरिक्ष स्टेशन में रुकने से उनकी सेहत बिगड़ने लगी है। हालांकि यह वायरल खबर के स्पष्टीकरण में एक सूचना भी साझा की गई थी कि सुनीता विलियम्स अंतरिक्ष स्टेशन में चुस्त दुरुस्त है और पूरी सक्रियता से अपने अनुसंधान में लगी हुई है। मगर यहाँ सवाल यह उठता है कि दुनिया की सबसे अनुभवी और दक्ष अंतरिक्ष एजेंसियों में से एक नासा द्वारा तत्काल प्रबंध करके 2 अंतरिक्ष यात्रियों को वापस क्यों नहीं लाया जा सकता, जबकि अक्टूबर के अंत में 4 अंतरिक्ष यात्रियों की धरती पर सकुशल वापसी हुई है। जाहिर है, भारतीयों की नज़र से यह एक गंभीर सवाल है, मगर हमें यहाँ यह समझना होगा कि अंतरिक्ष वास्तव में पृथ्वी से बिल्कुल स्वतंत्र अस्तित्व रखता है और अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए समर्पित उपकरण एवं यान भी विशिष्ट स्वरूप के साथ विकसित किए जाते हैं। अंतरिक्ष स्टेशन पर जाने वाले अंतरिक्ष यात्री विशेष निर्मित यान से जाते हैं, जिनमें उनके बैठने की निर्धारित क्षमता होती है। ऐसे में नियत यात्रियों से अधिक यात्री को लेकर वापस लौटना संभव नहीं होता। संभवतः ऐसी ही तकनीकी बाधाएं सुनीता विलियम्स और बुच बिलमोर को वापस लाने में ही रही होंगी। पैरा लोगों की यह जिज्ञासा स्वाभाविक है कि जब अंतरिक्ष मिशन के अन्य विज्ञानी अंतरिक्ष से वापस लौट पा रहे हैं, तो फिर विलियम्स और बिलमोर को लाने में क्या समस्या है। मगर यह विचार करते हुए हम इस बात की ओर ध्यान नहीं दे पाते कि अंतरिक्ष की यात्रा ट्रेन या वायुयान की यात्रा से हजारों गुना कठिन होती है। इसके अलावा हरेक अंतरिक्ष यात्री
जो खास अनुसंधान के लिए अंतरिक्ष में गया है उसे वहां भोजन और वापस लाने का समय पूर्व निर्धारित होता है। नासा दुनिया की एक समर्थ और सुविधा संपन्न अंतरिक्ष एजेंसी है। वह अपने शीर्ष पदाधिकारियों की विवेकपूर्ण अनुशंसा के आधार पर ही अपनी प्राथमिकताओं में तब्दीली करती है। वैसे भी खगोल वैज्ञानिकों की सुरक्षा के लिए कोई भी ठोस कदम फौरन नहीं उठाना चाहिए। संभवतः इसलिए सुरक्षा के एक-एक बिंदु का विश्लेषण करके ही नासा के अधिकारीगण किसी फैसले पर पहुंचते हैं। पैरा यह सही है कि नासा संगठन खगोल वैज्ञानिकों के दल को नियमित रूप से प्रशिक्षण देकर नियत उद्देश्यों के साथ अंतरिक्ष में भेजता है और किसी अप्रत्याशित घटना से निपटने का भी प्रबंध उसके पास रहता है। सुनीता विलियम्स और बुच बिलमोर की अंतरिक्ष स्टेशन से सुरक्षित वापसी में वह मूलतः सुरक्षा वजहों से ही बहुत तत्परता नहीं दिखा रहा होगा। उसके चिकित्सा दल को यह बात अच्छी तरह से मालूम है कि अंतरिक्ष की परिस्थितियों में बहुत लंबे वक्त तक रुकना जीवन के लिए संकटदायक हो सकता है। बहरहाल हम उम्मीद ही कर सकते हैं कि नासा इन बातों का संज्ञान लेकर इन अंतरिक्ष यात्रियों की शीघ्र वापसी संभव करेगी। पैरा अपने व्यस्त जीवन से एक कदम दूर होकर जरा तटस्थ भाव से देखें कि जिसे हम जिंदगी कहते हैं वह क्या है। इसे समझने में ही वक्त बीत जाता है। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। संसार में उलझे हुए लोग इतने व्यस्त और अस्त व्यस्त हो जाते हैं कि उन्हें अपने लिए शांत बैठने के लिए समय नहीं मिलता। कहाँ से चले थे, कहाँ पहुँचे, कुछ खबर नहीं। उनसे ध्यान और शांति की बात करो तो कहते हैं कि ना समय है, ना वह निश्चिंत चित दशा है जो शांत बैठने की इजाजत दे। हजारों काम पड़े हैं। जिंदगी इतनी तेजी से घूम रही है कि सब बिखरा बिखरा सा लगता है। लेकिन ध्यान रहे, जिनके पास अपने लिए समय नहीं होता उनके लिए समय के पास भी फुर्सत नहीं होती। वह अचानक लील लेता है। पैरा क्या ऐसा कोई उपाय है कि संसार भी चलता रहे और खुद की याद भी बनी रहे। उपाय महावीर के एक वचन में मिल गया। बड़ा सरल उपाय बताया है कि जिस तरह एक सुई जिसमें धागा पिरोया हुआ है जमीन पर गिर जाए तो वह मिल जाती है, वैसे ही अपने सूत्र से बंधा हुआ व्यक्ति संसार में खो नहीं जाता। वह अपने आप से जुड़ा ही रहता है। वह कौन सा धागा है जो हमारी सुई में पिरोया जा सकता है? वह है ध्यान का, अपने स्मरण का। जैसे चाक घूमता रहता है लेकिन वह कील से जुड़ा रहता है। कील निकाल दो तो चाक गिर जाए। वैसे ही हमारी हालत है। हम जो काम करते हैं, जो रिश्ते बनाते हैं, वे सब बाहरी चाक के हिस्से हैं। जिसके लिए यह सब झंझट है वह तो भीतर है, वही है कील। उसे हम भूल जाते हैं। इसीलिए अकेले या खाली बैठे से डर लगता है क्योंकि वहाँ खुद से मुलाकात होती है। खुद से तो कोई रिश्ता बना ही नहीं कभी। तुम अपने जीवन को देखो, एक पैर बाएं जा रहा है, दूसरा पैर दाएं
जा रहा है, आधा मन मंदिर जा रहा है, आधा बाजार में बैठा है। ऐसे सूत्रहीन काम नहीं चलेगा। जीवन में एक दिशा हो, एक गंतव्य हो, एक खोज, एक अन्वेषण हो। वह दिशा तब मिलेगी जब आप खुद को याद रखते हुए जिए। कभी अपने शरीर का हाल पूछे, कभी मन का। धीरे धीरे सूत्र मिल जाएगा समाप्त।